इन्वेजिव मूड के अंदर, इन्वेजिव वेंटिलेशन के अंदर VCSIMV मूड है। VCSIMV इस पेशेंट को हमने लगाया है, ये वो मूड है जब हम इनिशियली पेशेंट को डिबेट करते हैं और हम स्मूथ पे रखते हैं तो वो VCV होता है, वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन विद पुअर लंग कंप्लायंस। हमें भी लंग कंप्लायंस नहीं मालूम या हमें पता है कि पुअर है तो हम इनिशियली उसको हम VCV पे रखते हैं विद ऑक्सीजन FiO2 100% हम रखते हैं। लेकिन जब पेशेंट ठीक हो जाता है आहिस्ता आहिस्ता, कोई अंडरलाइन लंग डिजीज हो या जिस काज की वजह से हमने इंट्यूबेट किया हो, काज जो भी ठीक हुआ हो, तो हम फिर उस पेशेंट को VAC में स्विच करते हैं। VCV में सेडेट और रिलैक्स होता है, जब VAC में स्विच करते हैं तो VAC में पेशेंट अपनी एफर्ट्स कर रहे होते हैं और जो वेंट है उसको ट्रिगर करता है। ठीक है, अब ट्रिगर किस तरह होता है कि जब VAC में हम पेशेंट को स्विच करते हैं तो VAC मूड, लेट सपोज आपने VAC में बैकअप टाइडल रखा है 400 और पेशेंट जो है खुद 300 ले रहे हैं, तो उसी ब्रीथ के अंदर, जिस ब्रीथ में पेशेंट ने 300 लिया है और इसकी रिक्वायर्ड टाइडल 400 है जो कि हमने बैकअप में सेट किया हुआ है, ये मशीन जो है 400 पूरा देगा। तो पेशेंट को 700 टाइडल दिया, इसीलिए VAC एक ऐसा मूड है कि जिसमें हाइपर वेंटिलेशन का खतरा है। ठीक है, तो हम ज्यादातर नहीं रखते उसके ऊपर। तो VAC मूड पे हमने रखा, पेशेंट ठीक है, फिर उसको हम स्विच करते हैं SIMV मूड पे या स्पॉन्ट मूड पे। तो ये ऐसा मूड है कि जिससे हम डायरेक्टली पेशेंट को वीन ऑफ कर सकते हैं। मतलब अगर हम चाहते हैं कि किसी पेशेंट को एक्सट्यूबेट करें, वेंट से डिस्कनेक्ट करें, तो हम क्या करते हैं,